guys, thank you so much for coming, watching my videos and staying tuned. And a lot of you have commented on my previous videos. So first of all, before talking a lot, I just want to thank each and every one of you. And I'll read some of your comments. So I have my brother's phone out here. Let me just, you know. Okay. So I'm going to read some of your comments. And I have hit around 308 subscribers. So thank you so much for subscribing. And 481 views on my previous video. So I'm going to read some of your comments very quickly. And then we'll move on to our video. So first comment was, I wish they were transfer proof. Nazia Sheikh has commented this. So yes, they are not transfer proof, but if you will see the price range, they are amazing, so you should try it out. Then one more comment was, Kathy Trivedi commented, are these vegan cruelty free? Yup, they are, so you should definitely try it out. Then one more comment was, Vinita Tajay commented, hey Kanishka, after a long time, nice video. Thank you so much. Yes, I was quite busy in my schedule, so I was not able to find some time and film a video. And I didn't have my laptop, as I said in my previous video. Then anchor Anuj commented, ladki full on swag hai, Kanishka proud of you. Thank you so much, Anuj. And then a big comment. So there's a comment from Meera Rai Chand. She commented, oh my god, thank you for the video. It made my day easy. The shades are amazing, especially the maroon one. Please tell me, do I have to purchase it from any random cosmetic shop or did you order it online? Is this possible to purchase just one shade rather than purchasing the whole box? Waiting for the reply. Yes, you can purchase one of the shade. Actually, I want to review it. That's why I purchased the box. And you can order it from any retail shop. Or I have leaved the number of the girl from where I have shopped, so you can call her and talk to her once. And if she is like ready to ship it to you, then you can order it from her. And if you live in Jodhpur, it's quite easy to order. So you can just call her, contact her, and then you can order it. And if you're purchasing from any retail shop, then guys, don't pay more than 200 rupees, because I have shopped it for 150. And if you will purchase whole box, then you will get it for 100 rupees. And I'm saying so fast because I have a lot of things to talk on. Then I have one more comment from her. She commented, okay, according to me, you must upload videos after 2 weeks because we all are seeing you after a long break. Please make a video on how to dress up for a party or casual meeting. Suggest some quick makeup ideas. We are waiting, of course, for sure, pretty soon. So yep, thank you so much for commenting. So yep, as you can see, I'm so excited to film this video because I'm seeing a lot of requests of like makeup videos and like casual makeup, get ready with me and stuff like that. So I'm for sure going to do it. And actually, I'm going out for 2 days in a marriage. So if you guys want to see a vlog or a chit chat, get ready with me, then please leave some comments in the comment section below. I would love to do it for you guys. So if you're a makeup geek and if you're a makeup lover like me, then you should for sure watch this video, and this video might help you a lot. And as I'm seeing a lot of people are not getting English, so I am going to make this video in English. So yep, let's just get into the video as quick as possible, because I'm so excited to share some of my makeup things which I am carrying with myself, because the wedding is not in Jodhpur, it is out of Jodhpur, so I have to pack my makeup and stuff. I'm not going to share my makeup brushes because till now I have a lot of things kept, like I have to wash my brushes and keep them. So I'm not going to share makeup tools, I'm just going to share the makeup which I'm carrying with myself. So yeah, the first thing, and as I'm saying everything in English, so the first thing which is very important, जो कि पहली जो चीज़ है जो कि मेकअप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वो है आपका बेस. एंड अगर आपका बेस बहुत प्रॉपर है तो ऑफकोर्स आपका मेकअप बहुत ही फ्लॉलेस और बहुत ही अमेजिंग लगेगा. कुछ वर्ड्स मैं इंग्लिश में यूज़ करती रहूँगी, दैट इज़ वाई दिस वीडियो इज़ इन इंग्लिश. एंड जो पहली चीज़ है जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यूज़ करनी चाहिए, दैट इज़ योर मॉइस्चराइजर. कौन सा मॉइस्चराइजर यूज़ करते हैं, दैट इज़ अप टू यू. आप जो भी आपको ज़्यादा सूट करता है, जैसे मेरी स्किन बहुत ही ज़्यादा ऑयली है तो मैं वैसा ही मॉइस्चराइजर यूज़ करती हूँ जो कि मेरी स्किन को और ज़्यादा ऑयली नहीं लगाए. एंड आफ्टर लाइक वॉशिंग योर फेस, पुटिंग द मॉइस्चराइज गुड मॉइस्चराइजर विच सूट्स योर स्किन,
आपको इसके बाद में क्या करना है वो होता है आपका प्राइमर। अगर आप प्राइमर लगाते हो तो आपकी जो पोर्स है उसके अंदर आपका मेकअप नहीं जाता है, फेस है आपकी जो स्किन है वो बहुत ज्यादा प्रोटेक्टेड रहती है। और जो मैं प्राइमर यूज करती हूँ, जैसे कि मेरे पास बहुत ही ज्यादा प्राइमर है बट मैं एक ही प्राइमर पे बहुत ज्यादा टाइम से उसको मुझे खत्म कर रहा है इसलिए मैं उसके ऊपर लगी हुई हूँ। तो जो पहला जो प्राइमर है जो कि मैं यूज करती हूँ वो है केमेलियन प्राइमर, फेस प्राइमर, विच इज अमेजिंग एंड दिस इज अ जेल बेस्ड प्राइमर। सो अगर आपके पास कोई प्राइमर है तो आप वो यूज कर सकते हो, और अगर नहीं है तो कोई भी जाके मार्केट में आप बहुत ही अच्छा सा प्राइमर यूज कर सकते हो। यू शुड इन्वेस्ट ऑन प्राइमर। सो या जो पहली चीज है वो है प्राइमर। एंड आई थिंक जितने भी लोग वहां पे मेकअप लवर्स हैं आप लोगों को प्राइमर में इन्वेस्ट करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। सेव करो मनी एंड देन आप लोग मेकअप खरीद सकते हो जैसे कि मैं करती हूँ। एंड उसके बाद में जो आपने प्राइमर लगा लिया आपको क्या करना है, जो नेक्स्ट थिंग है जो मैं करती हूँ वो है कंसीलर, जो आपके डार्क सर्कल्स है। बिकॉज मुझे मेरे फाउंडेशन पे कंसीलर लगाना ठीक है मुझे पसंद है बट वो मुझे इतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है, तो मैं हमेशा से प्राइमर के बाद में अपना कंसीलर लगाती हूँ। एंड दिस इज एलिगर्ल प्रो कंसीलर विच इज माई फेवरेट। यू कैन यूज मेबलिन वन ऑल्सो, आई हैव दैट वन टू एंड बट आई यूज एलिगर्ल प्रो कंसीलर बिकॉज इसका कवरेज बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। आप भी ये यूज करके ट्राई कर सकते हो। और अगर आपके पास कोई कंसीलर है कम रेंज में और अगर आप बहुत ज्यादा मेकअप यूज नहीं कर सकते हो तो आपको इतना मेकअप इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि थोड़े टाइम बाद वैसे भी वो खराब हो जाता है तो आपको रिप्लेस, आपको अपने नए प्रोडक्ट्स के साथ उसे रिप्लेस करना पड़ता है। और एक्सपायर होने के बाद प्रोडक्ट्स प्लीज यूज मत लेना क्योंकि वो आपकी स्किन को हार्म करेगा। तो अब मैं जो नेक्स्ट ऑफकोर्स जो प्रोडक्ट है जो कि मैं अपने प्राइमर, मॉइस्चराइजर, प्राइमर, कंसीलर के बाद में यूज करती हूँ वो है मेरे ऑफकोर्स फाउंडेशन। और क्योंकि मैं बाहर जा रही हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं कम से कम प्रोडक्ट पैक करूँ। एंड जो दो फाउंडेशन है जो कि मैं पैक कर रही हूँ अपने साथ वो है मेबलिन के, एंड बिकॉज मुझे मेबलिन ब्रांड बहुत ही ज्यादा पसंद है एंड आई कैन स्वेयर बाय दिस फाउंडेशन। सो मैं हमेशा ही कैरी करती हूँ क्योंकि मुझे कोई रिस्क नहीं लेना। अगर आप कोई नया फाउंडेशन जैसे मैंने अभी खरीदा है फिट मी फाउंडेशन स्टिक जो कि मेबलिन से है, वो मैंने आज यूज करा है, उसका कवरेज इतना अच्छा नहीं है जितना कि आपको मेबलिन के फाउंडेशन से मिल जाता है। ओके सो दिस इज द फिट मी, मेबलिन फिट मी फाउंडेशन एंड ये मैं यूज करती हूँ। और मेरा जो शेड है वो है 230 नेचुरल बफ। एंड जो एक और है मेबलिन का ही ऑफकोर्स फाउंडेशन, क्योंकि मुझे मेबलिन बहुत ही ज्यादा पसंद है और मेबलिन का कवरेज बहुत ही अमेजिंग है। पर जो चीजें मैं अपने साथ पैक करी हूँ मैंने सोचा चलो मैं आपसे यही शेयर करती हूँ बिकॉज आप लोगों को बहुत ही ज्यादा मेकअप वीडियोस आप लोग डिमांड कर रहे हो और फॉर श्योर सून मैं मेकअप वीडियो फिल्म भी करने वाली हूँ आप लोगों के लिए बिकॉज आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे हो उसके लिए। सो जो दूसरा फाउंडेशन है वो है मेबलिन ड्रीम सैटिन फाउंडेशन। मुझे ये भी फाउंडेशन बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है पर मैंने इतना ज्यादा यूज नहीं किया है, मैंने सिर्फ कुछ बार ही यूज किया है। तो क्योंकि मैं और मम्मा, क्योंकि मैं मेकअप मुझे करना बहुत अच्छा लगता है तो मैं मेरी मम्मा का भी मेकअप करने वाली हूँ, सो मैंने सोचा ये वाला फाउंडेशन एंड वो वाला फाउंडेशन मैंने दोनों ले लिया है। सो अगर आप चाहो आप एक फाउंडेशन भी कैरी कर सकते हो और मैं ये दो फाउंडेशन कैरी करने वाली हूँ अपने साथ जो कि दोनों मेबलिन से ही हैं। इसके बाद जो अब मेरा पूरा ऑफकोर्स बेस अच्छे से हो चुका है, बेस में फिर भी एक चीज़ बच चुकी है जो कि है कॉम्पैक्ट पाउडर। और जो कॉम्पैक्ट पाउडर है ऑफकोर्स मुझे मेबलिन का वो जो एक और राउंड में जो आता है वाइट पैकेजिंग के अंदर वो मुझे कॉम्पैक्ट बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि उसका प्राइस भी बहुत कम है। पर जो मैं अभी कैरी करने वाली हूँ अपने साथ वो है मेबलिन। ओके द लाइटिंग इज टू ब्राइट आई थिंक, सो दिस इज द मेबलिन कॉम्पैक्ट पाउडर व्हिच आई एम गोइंग टू टेक, व्हिच आई एम गोइंग टू कैरी विद माय सेल्फ। एंड इसके अंदर आपको एक पफ भी मिलता है और पाउडर, एक साइड पाउडर है एक साइड आपका ये पफ है एंड आपका मिरर भी है। सो इसकी पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी और मैं ये कैरी करने वाली हूँ। इसके बाद जो कि मैं जब मैंने अपने फेस पे ऑलरेडी लगा लिया है उसके बाद मैं क्या करूँगी, जो नेक्स्ट स्टेप होता है वो होता है मेरा कंटूरिंग। मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरे फेस को स्लिम दिखाना तो मैं कंटूरिंग करती हूँ एंड जो कंटूरिंग के लिए मैंने प्रोडक्ट लिया है क्योंकि मुझे क्रीम कंटूरिंग ज़्यादा अच्छा लगता है, पाउडर कंटूरिंग भी अच्छा लगता है, आज मैंने पाउडर कंटूरिंग किया है पर मुझे क्रीम कंटूरिंग ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि मुझे उससे ब्लेंड करने में बहुत ईजी रहता है। सो जो मैं अपना कंटूरिंग के लिए प्रोडक्ट ले रही हूँ इज दिस प्रीफिक्स कंसीलर जिसे मैं कंटूरिंग के लिए यूज़ लेती हूँ और ये क्रीम बेस्ड ऑफकोर्स डार्क शेड है सो मैं इसको कंटूरिंग के लिए यूज लेती हूँ। एंड इसके बाद अगर मुझे इसको सेट करना होता है तो फिर मैं एक पाउडर भी यूज करती हूँ जो कि मेरी एक पैलेट में है। सो जब मैं आपको पैलेट दिखाऊंगी तब मैं आपको बता दूंगी कि मैं कैसे अपने कंटूरिंग को सेट करती हूँ। उसके बाद में आता है ब्लश, तो जो ब्लश है मैं आईज एकदम लास्ट में करती हूँ। पर उसके बाद में जो मेरे को पैलेट यूज ले रही हूँ मैं ब्लश पैलेट बिकॉज मेरे पास बहुत सारी है स्विस ब्यूटी और भी बहुत सारी पैलेट्स है ब्लश पैलेट्स है बट
मैं जो अपने साथ कैरी करने वाली हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है, इसलिए मैं ये वाली पैलेट यूज़ करी हूँ. एक्चुअली ये आई थिंक कोई बहुत ही अच्छा ब्रांड नहीं है, बट इसका पिगमेंटेशन बहुत अमेजिंग है एंड काफ़ी बार आपको ऐसे प्रोडक्ट्स मिल जाते, और इसके शेड भी बहुत अच्छे हैं. लाइक मैं जो इसमें से सबसे ज़्यादा शेड्स यूज़ करती हूँ वो है ये ब्राउन शेड एंड दिस पिंक, काइंड ऑफ अ पिंक शेड, और ये शेड मैंने कभी यूज़ नहीं करे, ये दो ही शेड मैं इसमें से यूज़ करती हूँ और ये मुझे पैलेट बहुत ही ज़्यादा पसंद है. एंड आजकल पीच ब्लशेस और ब्राउन ब्लशेस बहुत ज़्यादा चल रहे हैं एंड ऑफकोर्स मैं यही यूज़ करती हूँ. और मेरे को एक बार स्वाइप करके आपको दिखाना है कि कितनी ज़्यादा पिगमेंटेड है. दिस इज़ वन स्वाइप, फिर ये सिर्फ एक स्वाइप है एंड आप देखो इसका पिगमेंटेशन कितना अच्छा है. लेकिन इसका पिगमेंटेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसलिए मैं ये कैरी हमेशा अपने साथ करती हूँ. तो जो नेक्स्ट है उसके बाद मैं यूज़ करती हूँ, ब्लश लगा लिया, कंटूरिंग कर लिया, उसके बाद मैं यूज़ करती हूँ हाइलाइटर. और जो मेरा सबसे फेवरेट हाइलाइटर है, जो कि अगर आप लोगों ने नया सब्सक्राइब किया आपको मेरे पुराने वीडियोस, मेकअप वीडियोस ज़रूर जाके देखने चाहिए, अगर होगा तो मैं उसे या तो यहाँ पे कहीं पे या फिर डिस्क्रिप्शन बार में उसकी लिंक दे दूंगी, तो आप लोग जाकर उसे ज़रूर देखें. क्योंकि मैंने ये क्योंकि जो ये है यूरोप गर्ल का हाइलाइटर, मैंने बहुत बार यूज़ करा है और मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है. आज भी मैंने यही यूज़ किया है एंड ये बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है. एंड मैं इसका आपको भी एक बार स्वाइप करके इसको भी दिखाती हूँ कितना ज़्यादा पिगमेंटेड है. सो दिस इज़ जस्ट वन स्वाइप एंड इसका जो है बहुत ही अच्छा ग्लो आता है. सो मैं हमेशा से यही यूज़ करती हूँ, अगर मुझे बाहर जाना है तो ही मैं ये लेकर जाती हूँ, वरना मेरे पास अनस्तासिया और बहुत सारे ब्रांड्स हैं जिसके मेरे पास हाइलाइटर्स ऑलरेडी हैं. सो अब रिसेंटली मैंने भी स्विस ब्यूटी का भी लिया है, सो पर मैं यही हाइलाइटर कैरी करती हूँ क्योंकि मेरे को बहुत ऐसा लगता है कि अगर आप कहीं बाहर जा रहे हो तो आपको कुछ भी चीज़ें ऐसी लेकर जानी चाहिए जिसको जिसके बारे में आपको ऑलरेडी पता हो और आपको ऐसा लगे कि ठीक है ये आपके लिए परफेक्ट है. उसके बाद में बचता है आपका आईब्रो प्रोडक्ट, आईज़ का सब कुछ रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट है वो मैं आपको बताती हूँ. जो दो पैलेट्स मैं कैरी करी हूँ क्योंकि मैं वहाँ दो दिन रहने वाली हूँ और सुबह भी इवेंट होगा कुछ ना कुछ, शाम को भी होगा, रात को भी होगा, तो मैं ऐसी पैलेट लेकर जा रही हूँ कि दो पैलेट में मेरा पूरा काम सॉर्ट आउट हो जाए. सो तो जो एक पैलेट मैं ले रही हूँ स्विस ब्यूटी आई शेडो पैलेट, और इसके अंदर आपको आई शेडो, ब्लश पैलेट, हाइलाइटर एंड कंटूरिंग शेड तीनों आ जाता है. एंड जो कंटूरिंग है वो मैं इस शेड से मतलब सेट करती हूँ, और ये 03 शेड है स्विस ब्यूटी की पैलेट का. अगर आपको इस पैलेट पर रिव्यू चाहिए तो गाइज यू नो आपको कमेंट करके मुझे बताना पड़ेगा. यू गाइज हैव टू गो कमेंट डाउन इन द कमेंट सेक्शन बिलो एंड आई मेक अ फॉर श्योर आई मेक अ रिव्यू वीडियो ऑन दिस बिकॉज दिस पैलेट इज जस्ट अमेजिंग. मैंने इसको बहुत ज़्यादा प्राइस में खरीदा है, मुझे बाद में पता चला कि ये बहुत कम में मिल रही थी, बट ठीक है मुझे जो पसंद है वो मैं खरीद ही लेती हूँ. सो दिस इज ब्यूटिफुल पैलेट जिसमें हाईलाइटर है, कंटूरिंग शेड है, ब्लश है एंड आई शेडोज है. तो आप दिन में कुछ अगर लाइट शेड यूज़ करना चाहो, क्रीज कलर्स है, डार्क शेड्स है, सब कुछ है, उसका पिगमेंटेशन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है. अगर आपको इस पैलेट पे रिव्यू चाहिए तो डू लेट मी इन द कमेंट सेक्शन बिलो. एंड जो नेक्स्ट पैलेट है दैट इज काइली, एंड मुझे काइली की पैलेट बहुत ही ज़्यादा पसंद है क्योंकि ऑफकोर्स काइली बहुत ही अच्छा ब्रांड है, इसका पिगमेंटेशन भी बहुत अमेजिंग है. सो दिस इज द पैकेजिंग एंड इसके ऊपर भी अगर आपको रिव्यू चाहिए, इसके ऊपर आपको कोई मेकअप वीडियो चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, आई विल फिल्म इट फॉर यू गाइस. And I think this video is not in English. This is just in Hindi. So, ये इसके कलर्स है जो कि ऑफकोर्स मैं क्रीज में कुछ कलर्स यूज ले लेती हूँ, जो डार्क शेड्स है मैं क्रीज में यूज ले लेती हूँ, कुछ मैं अपने आउटफिट से मैच करके इसमें से यूज ले लूँगी. सो मुझे लग रहा है ये दो पैलेट मेरा बहुत ही ज़्यादा काम सॉर्ट आउट करने वाली है. एंड उसके बाद मैं इसके बाद में जो मेरा मेकअप प्रोडक्ट्स बचते हैं वो हैं आईज़ रिलेटेड. तो अब जब मेरे आईज़ में आई शेडो और सब कुछ लगा लिया है तो मैं बहुत सारा, एक्चुअली मेरा मेकअप किट है ये, इतना बड़ा मेरा मेकअप किट है एंड इसके अंदर मैंने कुछ चीज़ें डाली है. लाइक इस पाउच के अंदर मेरे सारे आई प्रोडक्ट्स हैं. सो मैं आपको दिखा देती हूँ बस जल्दी जल्दी से कि मैं क्या क्या यूज़ करने वाली हूँ, अपने आईब्राउज, अपनी आईज़, और मैं हमेशा एक शार्पनर हमेशा कैरी करती हूँ तो मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ. सो जो शार्पनर मैं यूज़ करती हूँ अपने काजल और इन सब के लिए वो है शैम्बोर से, एंड ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है. शायद मैं ये 5 या 6 ईयर्स से मैं यूज़ करी हूँ, ये थोड़ा एक्सपेंसिव है बट ठीक है, एक बार आपने इन्वेस्ट कर दिया तो ये आपको लाइफ टाइम काम आ सकता है, जब तक आप इसको ढंग से यूज़ कर रहे हो, वॉश कर रहे हो और प्रॉपरली टूल्स आप यूज़ कर रहे हो तब तक ये आपको काम आएगा. इसके बाद क्योंकि मैं ऑफकोर्स प्रोबेबली एक स्मोकी आई भी वहाँ पे करने का सोच रही हूँ कि शायद मैं कर लूँ, इसलिए मैंने शार्पनर भी साथ में लिया बिकॉज आई एम गोइंग टू यूज़ माय काजल फॉर दिस. देन जो मेरा मैं कुछ प्रोडक्ट्स जो कि मैं अपने आईब्राउज के लिए ले, क्योंकि मैं अपने आईब्राउ मुझे मेरे बहुत लाइट है तो मुझे उसको फिल करना बहुत नेसेसरी है, तो जो मैं प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ, द प्रोडक्ट्स विच आई यूज़,
is this Sivana eyebrow kit. और मेरे को इसके shades बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं. मैं दो shades mix करके अपनी eyebrow fill करती हूँ. फिर जो मैं Maybelline से मैंने अभी order किया था Nykaa से, और soon एक video आ रहा है कि मैंने Nykaa से क्या-क्या order किया है, तो वो आप देख सकते हो. ये है eyebrow stick which is amazing. और आज मैंने इसी से fill किया है, तो ये मुझे बहुत ही, क्योंकि अगर आपके पास बहुत कम time हो आप ये use कर सकते हो. उसके बाद में एक और जो product है, क्योंकि मेरी मामा की बहुत short eyebrows हैं, so उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि long eyebrow कैसे करेंगी, तो उन्होंने कहा एक pencil भी carry करो. so I was like okay. तो ये मैंने एक pencil Maybelline से ही है, ये भी मैंने carry करी है. इससे सिर्फ अगर आपको long करना हो तो ही मैं इसको use करती हूँ, filling के लिए बिल्कुल भी use नहीं करती हूँ, because ये बहुत ही ज़्यादा dark है. so इसके बाद में of course मैंने आपको सब eyebrows के product बता दिए हैं. so इसके बाद में जो मैं use करती हूँ वो है liner. तो liner जो कि मैंने carry किया is Maybelline colossal liner which I love, because इसका जो point, like जो इसका जो tip है वो बहुत sharp है. अगर आपको thin बनाना हो तो आप thin बना सकते हो, thick बनाना है तो आप बना सकते हो, this is the best. उसके बाद में जो मेरे पास of course liner है वो है dynamic का. ये मैं बहुत ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है एंड ये मुझे बहुत अच्छा लगता है. तो जब भी मुझे थिक या थिन आई लाइनर्स लगाने होते हैं तो मैं यही यूज़ करती हूँ. नॉर्मल और रेगुलर यूज़ के लिए मैं ये यूज़ करें, मैंने आपको बताया डायनेमिक इसका टिप बहुत ही अच्छा है, और मुझे लाइनर बहुत ही ज़्यादा पसंद है, जो कि मैं रेगुलर वे के लिए यूज़ करती हूँ. और मैं ये भी कैरी कर रही हूँ, अगर किसी और को मुझसे हेल्प चाहिए होगी तो आई विल डू इट. एंड जो कि मैं काजल यूज़ करती हूँ वो बहुत सारे मैंने कलर्स लिए हैं, चार मैंने काजल कैरी किए हैं, तो मैं आपको चारों जल्दी जल्दी, एक्चुअली पाँच, क्योंकि एक तो है Maybelline का ये पॉट काजल जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और मैंने अपनी लाइफ के लाइक चार या पाँच साल से ये यूज़ किया है. फ्रॉम 8th टिल 12th आई हैव यूज दिस काजल, सो आई लव दिस वन सो मच. एंड उसके बाद मैं एक बार जल्दी जल्दी से आपको बता देती हूँ. एक जो फर्स्ट काजल है वो है ये लैक में एब्सोल्यूट कोल काजल, ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि इसमें स्मज टिप है तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो. और जो काजल है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा, लाइक एक स्ट्रोक में यू गेट अ परफेक्ट जेट ब्लैक कलर, से मुझे बहुत अच्छा लगता है. नेक्स्ट है जो कि है ग्रीन कलर का काजल, जो कि मुझे बहुत ही पसंद है, एंड जो उसका टिप है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा, लाइक एक आपको अच्छे से स्वाइप में आपको ग्रीन कलर मिल जाएगा. तो आपको अगर आपको लाइक कुछ और अच्छे से आप आई मेकअप कर रहे हो, तो आपको अगर आपके डार्क सर्कल्स बहुत ज़्यादा है तो आपको कलरफुल काजल यूज़ करनी चाहिए. मेरे इतने ज़्यादा नहीं, बट फिर भी मुझे बहुत अच्छा लगता है कलरफुल काजल यूज़ करना. फिर जो नेक्स्ट है जो कि मैंने Nykaa से ऑर्डर किया था अभी रिसेंटली, ये है कॉलोसल काजल, जो कि बहुत ही अच्छा है, जेट ब्लैक कलर का काजल है, जो आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए. मैंने आज यही लगाया हुआ है. एंड देन नेक्स्ट इज आइकॉनिक वाइट काजल, जो कि प्रोबेबली मैं अपनी स्मोकी आई के साथ पहन लगाने वाली हूँ. नेक्स्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, जो कि है एक मस्कारा, और मैं ये यूज़ करी हूँ कॉलोसल मस्कारा, वॉल्यूमिनस मस्कारा, जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, और ये आपकी आई लैशेज को बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम दे देता है. सो आपको फॉल्स आई लैशेज लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती, तो ये मेरे को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है. एंड ये था मेरा सारा मेकअप का, जितना भी मैं लेकर जा रही हूँ अपने साथ. एंड ऑफकोर्स मैं कुछ लिपस्टिक्स भी अपने साथ कैरी कर रही हूँ, जो कि मैंने ये पाउच में स्टोर कर रखी है, क्योंकि मुझे मेरे मेकअप के साथ में लिपस्टिक्स बिल्कुल भी नहीं पसंद है, तो इसलिए मैं सब चीज़ें अलग अलग से रखती हूँ. तो मैं आपको जल्दी से बता देती हूँ. सबसे फर्स्ट तो मैं लिप बाम यूज़ करूँगी, जो कि है कलर फीवर से, जो कि मुझे लिप बाम बहुत ही ज़्यादा पसंद है. एक ये और एक मेबलिन से भी मुझे डालनी है, क्योंकि मैं रोज़ यूज़ करती हूँ, तो इसलिए मैंने अभी इसको डाला नहीं है. उसके बाद मैं कुछ लिपस्टिक्स जो कि मैं कैरी कर रही हूँ, लाइक आई एम कैरिंग बंच ऑफ लिपस्टिक्स, तो मैं आपको जल्दी जल्दी से बता देती हूँ. स्विस ब्यूटी मेरून कलर, जो कि आप लोग को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा है, ये वाला कलर मैं ले रही हूँ. एक मैं ले रही हूँ स्विस ब्यूटी से पिंक कलर, एक मैंने हुडा से लिया है चेयर लीडर कलर, एक मैंने लिया है डेजर्ट प्लम कलर जो कि स्विस ब्यूटी से, एक मैंने हुडा से अगेन लिया है, एक मैंने कलर लिया है गॉसिप गर्ल, एक मैंने लिया है प्योर रेड, क्योंकि मेरी मम्मा को रेड कलर यूज़ करना था, एक मैंने लिया है एडिस आबाबा जो कि निक्स का है और ये न्यूड कलर है. तो अगर मुझे स्मोकी, अगर आप, मैं जैसे डार्क आई शेडोज यूज़ करूँगी तो मैं एक लाइट लिपस्टिक लगा लूँगी. उसके बाद में मैंने एक कलर लिया है टोफी वाइट, जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रहा है, और ये हुडा का है तो ये मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है. अगर आपको रिव्यू चाहिए तो किसी भी लिपस्टिक या किसी पर भी, तो प्लीज़ आप मुझे जाकर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ. और जो लास्ट लिपस्टिक जो कि मैं कैरी कर रही हूँ वो है केमेलियन कलर स्टे, ये बहुत ही अच्छा डार्क कलर है रेड, और ये क्योंकि मेरे को पता है मैंने एक अपलोड किया था वीडियो जिसमें आप लोग बहुत ही ज़्यादा इसकी तारीफ करे थे, तो या ये एक वन स्ट्रोक इसका स्वाइप है, बहुत ही अच्छी लिपस्टिक है, आपको यूज़ करनी चाहिए. सो ये था मेरा ऑफकोर्स लिपस्टिक का कलेक्शन, और जो सारा मेकअप है जो कि मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है. तो अगर आपको पसंद आया है ये वीडियो, प्लीज़ मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताइए, और जितनी भी डिटेल्स है हो सकेगा तो, अगर इसकी लिंक हुई मेरे पास तो मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी,
और नहीं तो जितने भी सारे प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ करे यहाँ तो आपको स्क्रीन के यहाँ पे या फिर डिस्क्रिप्शन बार में सारे नेम्स मिल जाएंगे. तो अगर आपको अपने लिए लेना है तो आप ज़रूर जाके अपने लिए ले सकते हैं. एंड जो मैंने मेकअप किट लिया है क्योंकि वो मैं जोधपुर में रहती हूँ तो जोधपुर में एक शॉप है, मैंने वहाँ से ऑर्डर किया है. आप लोग मेकअप किट कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हो. एंड ऑफकोर्स ये एक बहुत ही छोटी सी कोशिश थी क्योंकि मैं देख रही हूँ कि काफ़ी लोग मेकअप को लेकर बहुत एक्साइटेड हैं मेरी तरह. तो मैंने सोचा कि मुझे एक ऐसा वीडियो बनाना चाहिए जो कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करे क्योंकि वेडिंग सीजन चल रहा है और आप लोगों को भी काफ़ी मैरिजेस में जाना होगा. तो आप लोग ऐसे ऐसे अपने प्रोडक्ट्स लेकर जा सकते हैं जो कि आप कम लेकर जाएं पर ऐसा लेकर जाएं जो कि परफेक्ट और जो कि आपको परफेक्टली हेल्प करे. लाइक जिस पे आप ऐसा हो कि आप श्योर हो कि ये प्रोडक्ट आपके लिए बहुत अच्छा वर्क करता है. तो हमेशा वही चीज़ें कैरी करनी चाहिए जो जिसमें आप बहुत कंफर्टेबल हो और आपको पता है ये आप पे कैसी लगने वाली है. सो या दैट्स इट फॉर द वीडियो. एंड ये बहुत ही छोटी सी कोशिश थी कि मैं एक ऐसा वीडियो बनाऊँ जिससे, क्योंकि हिंदी एक बहुत ही ऐसी लैंग्वेज है जो कि आप में से काफ़ी लोगों को समझ आती है, तो मैंने सोचा कि मुझे एक हिंदी में भी वीडियो बनाना चाहिए क्योंकि मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी. एंड मेरे को अच्छा लगता है अगर मैं आपको जो चाहिए वही मैं आपको दूँ, लाइक वही मैं आपको मेरे वीडियोज़ के थ्रू अगर आपको हेल्प मिल रही है तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा. सो गाइज इफ़ यू लाइक दिस वीडियो एंड अगर आप चाहते हो कि मैं और वीडियोज़ हिंदी में बनाऊँ, प्लीज़ डू लीव योर कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन बिलो. आपकी जो भी रिक्वेस्ट है वो ज़रूर फुलफिल होगी और मैं चाहूँगी कि अगर आप चाहें एक एक वीडियो, लाइक अगर आपको हर वीक वीडियो चाहिए वो भी मैं दे सक मतलब बनाकर आपको अपलोड करके दे सकती हूँ. अगर आप चाहते हो कि 2 weeks बाद में अपलोड करूँ मैं वो भी करूँगी और मैं ट्राई करूँगी जितनी ज़्यादा मैं यूट्यूब पर एक्टिव रह सकूँ मैं रहूँ. अगर आप चाहते हो कि मैं अगर ऑफकोर्स बाहर जा रही हूँ तो अगर आपको मेरा देखना हो मेकअप मैंने क्या करा है, मैंने आउटफिट्स क्या पहने हैं, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताना क्योंकि कल से वो वेडिंग स्टार्ट हो रही है और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आप सबको दिखाने के लिए. एंड अगर आपको देखना हो कि मैं क्या आउटफिट कब पहन रही हूँ, बूमरैंग्स प्रोबेबली मैं अपलोड करूँगी अपने इंस्टा पर एंड लाइव आऊँगी अपने फेसबुक पर. तो इफ़ यू वॉन्ट टू फॉलो मी ऑन ऑल ऑफ माई सोशल मीडियाज विच विल बी लिस्टेड इन डिस्क्रिप्शन बार, यू कैन गो फॉलो मी. एंड आपको सब कुछ अगर आपको और मेरे बारे में जानना है, आपको और मुझसे बातें करनी है, तो आप ऑफकोर्स जाके मुझसे मेरे सोशल मीडिया के जो भी जितने भी नेम्स हैं मैंने सब आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख कर दिया है, तो आप जाके मुझसे बात भी कर सकते हैं. एंड मैंने सुना है कि आभा लाइक जिस जो मैंने पहले वीडियो बनाया था उसमें मरून कलर आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, तो क्योंकि वो आभा को आप लोगों ने बहुत जनों ने कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करी है. तो गाइज वो अगर आपको COD प्रोवाइड नहीं करा रही तो आप बैंक ट्रांसफ़र या पेटीएम दे सकते हो क्योंकि आप उन्हें ट्रस्ट कर सकते हो क्योंकि मैं उनसे बहुत कुछ खरीदती हूँ. एंड क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो एक गिव अवे होगा. सो गाइज स्टे ट्यून्ड फॉर दैट. एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब. एंड फॉर मोर सच वीडियोज यू नो व्हाट यू हैव टू डू, जस्ट स्टे ट्यून्ड, दैट्स इट. And yeah, that's it for the day. So yep, stay tuned, keep smiling, keep loving, and yep, just spread smile near you. Bye, take care, and yeah, leave your request in the comment section so that I can just fulfill your request in my next video. And if you want to watch some of the vlogs, then please guys do let me know in the comment section. I will for sure try to vlog each and everything. And yeah, that's it. Just go and follow me on all of my social media. So stay tuned, bye, take care, and keep smiling.